तो दोस्तों कैसे हो आप सब। मैं तो बढ़िया हूँ। आज एक नई गेम प्ले लेके गाइस हम लोग खेल रहे हैं रैंगल। मैं खेल रहा हूँ डार्क हैकर के साथ। हम आए हैं रोजॉक में। अब हम बंदे के तलाश में हैं। हम खेल रहे डुओ वर्सेस स्क्वाड। अभी तक हम बंदे ढूंढ रहे हैं। हम उतरे थे ये यहाँ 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 उधर ऊपर उतरे थे हम, जहाँ पर वो अम्यूज़मेंट पार्क है, जो भी आप कहते हो उसे। वहाँ उतरे थे। हमें बंदे तो ज़्यादा बंदे आए नहीं थे वहाँ पे। डार्क हैकर ने मोस्ट प्रोबेबली सबको मार दिया था ऑलमोस्ट। लास्ट किल मैंने किया वहाँ पे, और फिर वहाँ से निकलने का टाइम हमने बॉट को मारा बस। और फिर हम ढूंढते ढूंढते लूट करने के बाद में कुछ बॉट्स को मारे निषेध ने, आई मीन डार्क हैकर। तो डासिया बट और गाइस अभी हम लोग यहाँ पे ऊपर जाके चेक करेंगे स्कूल में, इधर उधर सब जगह पे, कि कहाँ है ये बंदे लोग। बोलो, बोल बोल बोल। राइट साइड से गाड़ी आ रही है। छुप छुप छुप। गाड़ी रुक गई, साउंड नहीं आ रही है। रश कर रश कर। ओ गए गए गए। ऑल डेड ऑल डेड ऑल डेड। शायद से मर गए सब। मुझे चेक करने दो। ऑल डेड बहुत हार्ड। गाइस ये क्लच में अगर आपको मज़ा आए तो लाइक ठोक दो। ए भाई एटेक्स चाहिए देखो, एटेक्स निषाद। उधर से मोली वोली उठा ले बंदे के पास से, मोली सब। गाइस अभी तक मुझे ज़्यादा कुछ यूज़ कर, हेल्थ की ज़रूरत ही नहीं पड़ी गाइस। हु इज दिस बॉय? बॉट को भी गाइस हम थोड़े मज़े लेके मारते हैं। सो गाइस अभी मेरे पे थोड़ी अच्छी लूट हो चुकी है। ये फर्स्ट एड उठा। और गाइस मेरे 4 किल। निषाद डार्क हैकर तेरे कितने किलो है? फर्स्ट एड ले यहाँ से। तेरे कितने किलो है? चल चल अभी किधर और जाके ढूंढते हैं बंदे को। ये फर्स्ट एड उठा ले यहाँ से, पागल काम आएगा देखो। और गाइस यहाँ पे हम लोग उठाया फर्स्ट एड। हाँ अरे उठा। अरे उठा ले फर्स्ट एड। नहीं उठाना है, चल छोड़। सामने से गाइस सप्रेस्ड कुछ तो चला था। कार 98 AKM M4 कुछ भी हो सकता है। निशाद चेक कर किधर से चला था। हेलो, सामने अपार्टमेंट्स में धाम धूम बूम बाम चल रहा है, फाइटिंग। हम भी थोड़ा इधर ऊपर से एंगल लेके मारेंगे बंदे को। इसे चेक कर चेक कर चेक कर। सामने से टप टप चल रहा है M4 का। ये M24।
हाँ M24 M24 है। चेकआउट चेकआउट। M4 का टपाटप कर रहे हैं। मिनी नहीं M4 का टपाटप कर रहे हैं, ध्यान से सुन। देख देख, मिनी थोड़ा अलग चलता है। किधर है? किधर था बंदा? मार्क कर लोकेशन मार्क कर। ए भाई मार्क करना। निशाद डार्क हैकर। ए मेरा हाफ ग्रिप किधर गया? लेजर छोड़ दो। वर्टिकल 4G ग्रिप इधर हाफ ग्रिप से। हाँ इधर इधर एंगल ग्रिप है। हाफ ग्रिप है, हाफ ग्रिप चाहिए तो उठा ले। हाफ ग्रिप किधर किधर है? वो देखो किधर किधर है बंदे। ओ भाई वो देखो पार्टी चालू है उधर। उधर पार्टी चालू है। हमको शामिल तो नहीं किए बंदे लोग। पार्टी पार्टी करेंगे। दिख गया उसको, बॉडी दी है। हाँ हाँ दिखा दिखा, मेरे को दिखा। वो देखो पार्टी चालू है उधर। वो पार्टी चालू है। वो लोग को तो हम थाप थूक थाप M4 का टप पाटप देंगे ऐसा कि। चल चल रश करना है, रश करना है। हाँ ठीक है चल, सेफ जोन में जाना है। जल्दी बोल। अबे तू तू ही अकेले किल लेके जाएगा। ओ M24 वाले बंदे। अबे इधर है, इधर एंगल बना इधर से। ए गाड़ी लेके गाड़ी लेके गाड़ी लेके निशाद। ओ भाई ओ भाई, बंदे तो पता है। इधर इधर ही स्प्रे आ रहा है। इधर ही स्प्रे आएगा बंदों का। ए निशाद डार्क हैकर, कृपा करके गाड़ी लेके आइए हमार। ओ चाचा, डार्क हैकर चाचा, कृपा करके गाड़ी लेके आइए। गाइस मैंने FPP में इसलिए की क्योंकि गाइस वो हमें मुझे देख सकते हैं। अब गाइस हम TPP करेंगे। डार्क हैकर गाड़ी लेके आए, जोन आएगी। ये डार्क हैकर रे, नहीं लेके आता हूँ। तो बंदे को संभाल लोगे ना? गाइस शिट, अभी जोन भी आने वाला है। भाई साहब हीरो बनने जा रहे हैं ना। कोई ना गाइस, मैं तो बोल रहा हूँ मैं इसको रिवाइव नहीं दूंगा। सुन लेना निशान, मैं तुझे रिवाइव नहीं दूंगा। वो लोग पे रश करना है कि जाना है? जल्दी बोल। जाना है? जाने दो इनको, जाने दो। हम लोग पहले जोन में जाएंगे क्योंकि इन लोग को भी तो जोन में आना ही आना है। तो चलो हम जाते हैं जोन में। और हम जाते हैं सीधा जोन में, जाके रुकेंगे। ई पहाड़ी पे काम मारेंगे। मुझे हाँ सॉरी, ये पहाड़ी पे थोड़ा कवर लेके खड़े हो जाते क्योंकि वो बंदे आएंगे। कोई नहीं चलेगा, रुके रहे। इधर ही रुके रहे, वो बंदे तो आएंगे ना। ये तो रुक जा, इधर चल इधर चल। बैठ बैठ गाड़ी में बैठ। वो बंदे लोग का स्वागत करने के लिए खड़े होते हैं इधर। इधर रुकते हैं ना, वो बंदे तो आएंगे जोन में। स्कूल अपार्टमेंट से जोन हट चुका है तो वो लोग आएंगे। ऐसे ही थोड़े ना कैंप मार के हील बैटल करेंगे इधर। वो
उधर स्कूल अपार्टमेंट्स में आए। किधर है? अरे यार मैंने भी डैमेज दिया था। हम लोग जोन में है। अबे एक किल तो लेने दे। तू ही अकेले सबको मारेगा? हाँ हीरो बनेगा? चल अभी जोन में चल। निशाद जोन में चल। इस राइट साइड से गाड़ी आई, राइट साइड से गाड़ी आई। अरे देख गई गई गाड़ी गई। पीछा करते जल्दी जल्दी बैठ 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 बैठना। फटफटा फटफटा फटफटा। देख लेफ्ट में रुकी, लेफ्ट में रुकी। यहाँ पे हील कर रहे रहेंगे वो लोग। किल किधर था? वो भाई बंदा किधर है पहली बात। अरे गाड़ी में फ्यूल नहीं है। अपनी गाड़ी में बैठ फट। एक मिनट रुका, एक मिनट रुक। हो रहा है मतलब। चलो अच्छा चलने दो। कहाँ जाना है अभी? यहाँ जाते, यहाँ। गाइस अभी 11 अलाइव है। वो बंदे लोग को जाके बोलेंगे का पार्टी चल रही है, हमको तो शामिल नहीं किया तुम लोग। हाँ अरे रे डैश से बहुत फुदकती है कभी कभी बग्गी के जैसे। कभी कभी निशाद पेट्रोल है ना, गैस कैन। यहाँ पे देख गैस कैन रहेगा तो ले। हाँ मिल गया। चल चल चल। थोड़ा और लूट लेते हैं। स्मोक ग्रेनेड उठा वहाँ से। उठा है बहुत हार्ड। चल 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 जल्दी जल्दी, जोन आ रहा है। फ्यूल भर लेता हूँ। निशाद चल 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 चल। भाई मेरा जैसे करता ही नहीं है लैग। चल सीधा ड्रॉप। राइट में, लेफ्ट में, राइट साइड से गाड़ी की आवाज़। फुटस्टेप्स आ रहे हैं इधर। बंदे देख, एक दिखा मुझे। ओ भाई साहब M24 का चाटा हेड पे। रुक जा। मार देख, एक बंदा M24 का हाथ स्कोप करके बैठा है उधर ही। ओ भाई फुल फिनिश कर दिया तेरे को। नॉक। खत्म। फिश गाइस, फुल ऑन मजा।
गाइस खत्म, क्या फिनिश किया गाइस, मज़ा आ गया गाइस। ये क्लच देख के अगर आपको मज़ा आता है तो गाइस लाइक ठोक दो गाइस। गाइस लाइक ठोक दो आप सीधे के सीधे, अब भी क्या, अब भी लाइक ठोक दो गाइस। गाइस ये क्लच के लिए गाइस आप लाइक ठोकना ही पड़ेगा आपको गाइस। ये क्लच के लिए तो लाइक ठोक दो गाइस। मेरे पास भी है। अरे अरे M24 नहीं चाहिए, ओम चाहिए। ओ भाई मज़ा आ गया गाइस, 2 फिंगर क्लॉ गाइस। 2 फिंगर क्लॉ में गाइस इतना अच्छा क्लच कहाँ देखने मिलेगा आपको? यहाँ मेरे पास, आर के गोलू गेमर के पास, और कहाँ मिलेगा? ओ तेरी की, ओ भाई भाई मारो मत भाई, नूब हूँ मैं थोड़ा। मैं ऐसे तो नहीं मरूंगा, हट नुबड़े लोग। नॉक, फिनिश। अभी गाइस एक ही बंदा बाकी है। आई होप सो गाइस उसकी नज़र मेरे पे ना हो। मैंने नहीं छोड़ा भाई किसी को भी, मैं नहीं छोड़ूंगा अभी गाइस। ये गेम अभी पूरा मेरे हाथ का है। ओपी भाई गिली सूट, ये बंदे ने ड्रॉप लूटा है। ओपी गाइस, ओपी भाई बसड़ गाइस। अब ये पूरा गेम मेरा है, बस वो बंदा दिख जाए ना, आ हा उसको तो टाटा टूट तात, उसको बोलेंगे टाटा बाबू। गाइस ये क्लच देख के भी मजा आ गया तो गाइस लाइक ठोको गाइस, क्या कर रहे हो आप अभी तक? और लाइक ठोक दिया तो गाइस सब्सक्राइब भी मार दो आर के गोलू गेमर को। हाँ गाइस इतने टाइम बाद अरे आखिरी बंदा भी ऐसा कोई सांप ही होगा। ए शायद दिख गया, शायद दिख गया। अंदर है शायद से, नहीं है बे। नेड फेंका, समझ गया। ओ दिख गया दिख गया दिख गया। गाइस उसका लोकेशन भी मालूम पड़ चुका है। हाँ ओम या M24 होता तो दे भी देता था उसको। वो गाइस पूरा बॉडी दिखा रहे हो तो। अरे गाइस चिकन डिनर गाइस, 11 किल। ओपी गाइस ओपी। हाँ है, इसके तो 12 किल है। ये चीटिंग है गाइस, ये चीटिंग है। गाइस उससे ज्यादा टिका मैं गाइस। अभी फुल इमोट करूंगा मैं। अरे इमोट का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। सो गाइस आज के लिए बस इतना है। मैं आपको मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।